ऐ मेरी जानी गजल आ तुझे प्यार करूं, चाहता हूं मैं तुझे इसका इजहार करूं। अभी जा देर न कर, इतना अंधेर न कर, चांद तारों के तले आज दिल दिल से मिले। हम अगर प्यार करें क्यों समाने से डरे, प्यार लैला ने किया, प्यार मजनू ने किया। हुस्न रंग की कसम, तेरे बालों की कसम, तेरे कानों की कसम। अगर हंस के एक बार कर दो इशारा, फलक से अभी तोड़ लाऊं सितारा। सितारा तुम्हारी छवि पे सजा दूं, तुम्हें और भी खूबसूरत बना दूं। लेकिन असर क्या करेगी मेरी बात तुम पर, कि तुम तो रखती हो सीने में पत्थर। ओ लाजमी हसीना, दिल तूने मेरा छीना, बरसात का महीना ना चाम है ना मीना। इतने में इखा सीना आई उतर के सीना, आंखे पे थपा सीना कहती थी वा करीना। इतने में इखा सीना आई उतर के सीना। कैसे उतर के आई? पैड बंद कर दो बिल्कुल, अभी बजा देना, बोल दूंगा तो बिल्कुल बंद। कैसे उतर के आई? इतने में एक हसीना आई उतर के जीना। देखिए दूर से आएंगे, पास से गुजरेंगे, खाली इशारा है। आएंगी और पास से गुजरेंगी। कैसे? देखो मालूम होगा कि दूर से आ रही है। कुएं होते थे तो कुओं में आपने देखा होगा, पहले पानी कुएं से लाते थे और भाइयों उसमें लाते थे गगरी में। तो वो गगरी में पानी लेने जाती थी तो वो उसमें डोल डालते थे और निकालते थे। अब देखिए पानी कैसे निकाल रही है, अगर ये उस दौर में है तो। इन्होंने ली और उठाई गगरी और उसमें डोल में बंधी होती थी रस्सी, उसको लिया ऐसे फेंक दिया। अब पानी सूंघ रही है यानी कि उठा रही है उस डोल को। शादी होती थी, अब चार पहियों की गाड़ी आती है उसमें बैठ के आती है। पहले काय में आती थी मालूम, बुजुर्ग चचा है, रब्बे में आती थी, है ना, रब्बे में बैलों की जो गाड़ी होती थी तो उनके बैलों के गले में बड़े बड़े घुंघरू होते थे भाई, इतने बड़े बड़े होते थे। तो उनकी आवाज कैसी होगी भाई? बड़ी आवाज होगी। देखिए अब देखिए दूर से जब रब्बे में बारात बैठ के दुल्हन जा रही है और हकारते हुए जा रहे हैं हमारे चचा। देखिए
सीना आई उतर के सीना माथे पे था पसीना कहती थी बकारीना पीलो जी से है पीना मैंने कहा हसीना हर किस नहीं पीऊंगा मैं सब्र का बंदा हूँ आयल हूँ वफाओं का किस तरह करूँ शिकवा दुनिया की जफाओं का लेकिन चबा के पानी ये तो होंठ लाल करती है होती है मतलब की बात होती है शरारतों में भी कुछ इनकी बात होती है सितम ये करके भला प्यार करना क्या जाने किसी के प्यार का इजहार करना क्या जाने लेकिन सच यही है हमें तो चूस लिया मिलके हुस्न वालों ने हमें तो चूस लिया मिलके हुस्न वालों ने कल का एक दिन का प्रोग्राम बढ़ गया कल का ये कह रहे थे कल का प्रोग्राम है भाइयों ये अनाउंस करना जरूरी है लड़की कुएं के पास जाती है तो छन छन करते हुए जाती है राइट लेकिन ये तो ऐसे कर रहे थे जैसे हमारी माँ बहनें किसी बच्चे को सुस्कारती है सुसु करने के लिए ये भी मालूम है तुम्हें जब मेरे प्यारी की आंधी आएगी जब मेरे प्यारी की आंधी आएगी देख लेना तुझे हिचकी आएंगे दोबारा कहो ये बात बोलो जब मेरे प्यारे की आंधियां आएंगी जब मेरे प्यारे की आंधियां आएंगी देख लेना तुझे ये ना घूमे हाँ ये ले लो पैसे देख लेना तुझे आंधियां लेकिन लगता है हमारे दादा को हिचकी आ रही है जब भी 50 रुपए आए हैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ लेकिन देख लेना तुझे हिचकी आएगी देख लेना तुझे हिचकी आएगी जब मेरे प्यारे की आंधी आएगी जब मेरे प्यारे की आंधी आएगी देख लेना तुझे हिचकी आएगी देख लेना हाथों से रिस्क अपना हासिल करो अपने हाथों से रिस्क अपना हासिल करो आसमां से ना अब रोटियां आएंगी आसमां से ना अब रोटियां आएंगी तुम गरीबों पे हर दम मेहरबानी हो तुम गरीबों पे हर दम मेहरबानी हो तेरे यही खूबियां आएंगी बस इसलिए आपके साथ हूँ सिर्फ बस हुए आपके साथ हूँ सिर्फ बस
दिल में पहली बार घर हामिद उसको मेरी आंखों की पुतलियां समझती है, लेकिन दे दिया हाथ उसने मेरे हाथ में, दे दिया हाथ उसने मेरे हाथ में, मैं पली हो गया एक ही रात में, आ मेरी जान चमेली के मन में तले तो दिल का सौदा करे चांदनी रात में, दिल का सौदा करे चांदनी रात में, दिल का सौदा करे चांदनी रात में, ले लिया उसने दिल बाती ही बात में। लेकिन एक बात कहूं, मेरा एक गांव से, क्या नाम, देवरानिया वालों से गुजारिश है, एक शेर कहता हूँ क्या, ये कथा मैंने बड़ा दिनों में याद आया है मुझे जो अब पढ़ने जा रहा हूँ, एक शेर का कह दो भाइयों का, क्या दिल की दहलीज पे यादों के दिए रखे हैं, आज तक हमने ये दरवाजे खुले रखे हैं, हम पे क्या गुजरी बताया ना बताएंगे कभी, कितने खत अब भी तेरे नाम लिखे रखे हैं। सुनिएगा, मेरा एक गाँव से हो रहा था गुजर, मैंने देखा वहाँ अजनबी मोड़ पर एक अल्हड़ हसीना नजर आ गई, दिल पे मस्ती उसे देख कर छा गई, शर्म का मस्त आंखों में कचरा भी था और चमेली का चूड़े में कचरा भी था, जो मेरी सिमत पड़ती थी वो गुल बदन शौकड़ी जैसे भरता हो कोई हिरन, उसने देखा मोहब्बत के अंदाज से पास आकर ये कहने लगी नाज से, अजनबी है या कोई।